राज, मैं जो कुछ भी करती हूँ आपके लिए करती हूँ ना। कुछ बातें आपको अच्छी लगती हैं, कुछ बुरी लगती हैं, पर जो कुछ करती हूँ आपके लिए करती हूँ ना। अच्छा उमर यार, हमदर्द वाली बात झूठी थी, मेरी बहन पागल को मत बोल देना। हेलो सारा, कैसी हो? आई लव यू बादशाह। ज़ामन, आई एम रियली सॉरी। दिशा, तुम शादी कब करोगी?